जयपुर की शान कही जाने वाली एमआई रोड, लेकिन तेज बारिश के बाद यहाँ सड़क पर बन गया इतना बड़ा गड्ढा। इस गड्ढे ने न सिर्फ ट्रैफिक को रोक दिया बल्कि लोगों की जान पर भी खतरा मंडराने लगा। रोजाना सैकड़ों गाड़ियां यहाँ से गुजरती है और अचानक यह गड्ढा दुर्घटना को न्योता देने लगा। यातायात रेंग रेंग कर चलने लगा। जनता की परेशानी को देखते हुए नगर निगम और पुलिस प्रशासन तत्काल हरकत में आया। गड्ढे के भराव और यातायात को सुचारू बनाए रखने की कसरत शुरू कर दी। अगर आप भी ऐसी ही सड़कों से परेशान हैं तो वीडियो को शेयर करें और आवाज़ जरूर उठाएं। देखते रहिए आगाज़ केसरी, सच की आवाज़।